थी, इसमें हम देख सकते हैं सुपर मोटो एबीएस दिया हुआ है। यहाँ पर स्टैंड वगैरह के काम आएगा। इनको है डिस्टेंस 3.2 अपना फेवरेट किट सिलेक्टर, इसमें आप कुछ सेट कर सकते हो, उसके लिए दिया हुआ है। सिलेक्टर चेंज कर सकते हो। कनेक्टिविटी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के लिए है और किट सिलेक्टर है, उसको आप ऑफ कर सकते हो बिना फ्लैश दबाए। आप यह सिलेक्ट कर सकते हो। इसमें सेफ लाइट, सेफ लाइट का काम करता है RPM 2। RPM 1 में आपको एक बार ब्लिंक करेगा डिस्प्ले, RPM 2 में आपको पूरा ये डिस्प्ले जो पूरा ऑरेंज हो जाएगा। इस हिसाब से RPM आपको एक बार गाड़ी का साउंड सुनाई देगा। गाड़ी का आपको रैप सुना देता हूँ एक बार।